सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने डिवाइस में जब ब्लूटूथ नेक बैंड को कनेक्ट करते बट आपको नेक बैंड कनेक्ट करने के बाद अगर आपका साउंड नहीं आता है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने स्मार्टफोन की सेटिंग्स पे क्लिक करिए और आपको सिंपल ब्लूटूथ वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। ठीक है, इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा ब्लूटूथ में, जो आपका नेक बैंड पेयर्ड रहेगा। तो सिंपल आपको जो राइट साइड में आपको सेटिंग्स का आइकॉन मिलता है, सिंपल आपको उस पर क्लिक करना होगा। इस टाइप का आपको इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पे देखने को मिलेगा हमें यूज़ फॉर, जिसमें ऑडियो का जो ऑप्शन रहता है हमारा वो डिसेबल रहता है। तो सिंपल आपको इसे इनेबल करना है। जैसे आप लोग इसे इनेबल करेंगे आपको ऑडियो आना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, बट अगर आपका ये जो फीचर है वो ऑन है, फिर भी आपको साउंड देखने को नहीं मिलता है, तो आप अपने स्मार्टफोन को एक बार स्विच ऑफ करें फिर स्विच ऑन करें। हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ठीक है, या फिर अगर आपने स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके भी देख लिया फिर भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है, तो आप अपने डिवाइस की सेटिंग्स में जाइए। देन आपको रीसेट ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा। रीसेट ऑप्शन अगर आपको ढूंढने में प्रॉब्लम आती है तो आप जो है सर्च बार पे क्लिक करें और सिंपल आपको रीसेट ऑप्शंस को सर्च करना होगा और आपको मिलेगा रीसेट नेटवर्क का सेटिंग्स का ऑप्शन। ठीक है, सिंपल आप इस पर क्लिक करें और आप अपने डिवाइस के जो नेटवर्क का सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करें। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट हो जाएगी। ओके, इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।